आमर 3:25 ରୁ 30 भितर आमको खबर मिलला कि मंचेश्वर फायर स्टेशन प्रथम 1 और 2 कंट्रोल रूम खबर गला कि आमर मंचेश्वर इंडस्ट्रियल स्टेट भितर गोटे टायर रिसुलिंग गोडाउन रे आमर निया लागिछि। तुरंत आमर मंचेश्वर फायर स्टेशन तक रेस्पॉन्ड कला और नियार भयावहता को दृष्टि रखी प्रथम आमर कल्पना फायर स्टेशन, सेक्रेटेरिएट फायर स्टेशन, पहाड़ फायर स्टेशन, स्ट्राइकिंग फोर्स, चंद्रशेखर फायर स्टेशन को आमर इनफॉर्म करागला। तुरंत से आमर यूनिट मैंने आसिक निया को लिभेते। निया जेहेतु भयावहता अधिक था भितर जावाई बाट नाला आमर हाइड्रोलिक कटर स्प्रेडर लगे आमर 6टी फायर स्टेशन और स्ट्राइकिंग फोर्स 6टी फायर स्टेशन आसी आमर 9टा वेहिकल फायर टेंडर आमर यूज होता और प्राय 40 ରୁ 50 जन कर्मी नियोजित थे। जेटा तो जांच रे परिसर भुक्त रही जेहेतु सेठी किसी नथिला प्राय हम एक्सपेक्ट करूछि कि ये थिला शॉर्ट सर्किट हो पारे। निया भी नहीं सेटा जना पड़ेनी। निया भी बहुत फ्लेम बहुत हाई थिला तादर भी तार मेल्ट कर दे पारे सेटा जना पड़े परिसर भुक्त रही निश्चित भाव। हाँ निया जेहेतु टायर बहुत दहनशील से निया अति शीघ्र व्यापी जाता जेहेतु बाहर किसी निया पानी पकड़ाई सुविधा भल नाला आम तुरंत भंगा जाता तार ग्रिल को तार सेपटे जो झरका था भांगिक भीतर पानी पकड़ जाता।